نحمده ونصلي على رسوله الكريم میرے دوست اللہ پاک نے ہمیں بہت بڑی نعمت سب سے بڑی نعمت ہم اللہ کی نعمتوں میں ڈوبے ہوئے نعمتیں ہی نعمتیں اللہ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو صرف شمار کرنے بیٹھ جاؤ تو اللہ کی نعمتوں کو شمار بھی نہیں کر سکتے ہو اتنی اللہ کی نعمتیں اتنی اللہ کی نعمتیں تو ہم اللہ کی نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں سر سے پاؤں صبح شام ہر آن ہر گھڑی ہر وقت اللہ کی نعمتیں ہمارے اوپر برس رہی لیکن سب سے بڑی نعمت کیا ہے ہر نعمت بہت بڑی ہے ہر نعمت بول رہے ہیں کتنی بڑی نعمت سن رہے ہیں کتنی بڑی نعمت دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی نعمت سانس لے رہے ہیں کتنی بڑی نعمت پلک جھپک رہے ہیں کتنی بڑی نعمت دل دھڑک رہا ہے کتنی بڑی نعمت نیند آ گئی کتنی بڑی نعمت بیدار ہو گئے کتنی بڑی نعمت کھانا کھا لیا پانی پی لیا یہ اللہ کی نعمت ہے چل رہے ہیں پھر رہے ہیں یہ اللہ کی نعمت ہے ہر نعمت بہت بڑی ہے ہر نعمت ایک کمر کا جوڑ ہل جائے تو لگ پتا جائے ایک دن پانی نہ ملے تو لگ پتا جائے دو دن نیند نہ آئے تو لگ پتا جائے نعمتیں ہی نعمتیں ہیں ہر نعمت بہت بڑی ہے کوئی نعمت چھوٹی نہیں ہے لیکن سب سے بڑی نعمت کیا ہے اسلام کی نعمت ہمیں مسلمان بنایا اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا یہ سب سے بڑی نعمت ہے اگر ایک آدمی کو ساری نعمتیں ملی ایمان نہ ملا اسلام نہ ملا او ہو آخرت بھی جہنم دنیا بھی جہنم ایک بزرگ تھے ہندوستان میں نا کسی ہندو کو دیکھا کہ گائے پیشاب کر رہی گائے پیشاب کر رہی وہ بھاگا بھاگا گیا اور ہاتھ میں پیشاب لیا اور پینا شروع کر دیا یہ اللہ والے وہیں سجدے میں گر گئے یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے مسلمان بنایا اگر میں کسی ہندو کے گھر پیدا ہوتا تو میں بھی یہی کر رہا ہوتا اسلام سب سے بڑی نعمت ایمان سب سے بڑی نعمت اللہ کا شکر ہے کہ ہم کون ہیں ہم مسلمان ہیں ہم کون ہیں ہم مسلمان ہیں مسلمان ہونا بہت بڑی بات ہے وزیر اعظم ہونا صدر ہونا اور جناب کیا نام ہے بڑے افسر ہونا یہ کوئی بڑی بات نہیں مسلمان ہونا بڑی بات ہے مسلمان ہونا بہت بڑی بات ہے مسلمان ہونا بہت بڑی بات ہے ہم مسلمان ہیں ہمیں خوشی ہو ہمیں خوشی ہو ہم سعادت محسوس کر رہے ہو ہم سعادت محسوس کر رہے ہو ہمیں اس پر کیا ہو فخر ہو فخر ہو ہم مسلمان ہیں لیکن مسلمان مسلمان نام کا نہ ہو کام کا مسلمان آج مسلمان بہت ہیں لیکن نام کے ہیں کام کے نہیں آج مسلمان ہیں لیکن کچے ہیں پکے نہیں مسلمان پکا مسلمان بنے نام کا مسلمان کام کا مسلمان بنے یہ دنیا خوبصورت بنے گی آخرت خوبصورت بنے گی سارے مسئلے حل ہوں گے سارے مسئلے حل ہوں گے گھریلو کاروباری مسئلے حل ہوں گے زندگی آسان ہو جائے گی بہت خوبصورت ہو جائے گی کیا بننے سے مالدار بننے سے نہیں وزیر بننے سے نہیں صدر بننے سے نہیں افسر بننے سے نہیں کیا بننے سے مسلمان بننے سے مسلمان بننے سے مسئلے حل ہوں گے کون سا مسلمان کہ پکا مسلمان کیسا مسلمان کہ کام کا مسلمان صرف نام کا نہیں ایک آدمی زبان سے کہے کہ میں پائلٹ ہوں زبان سے کہے میں پائلٹ ہوں اور چنگچی چلا رہا ہوں چنگچی چلا رہا ہو پائلٹ صاحب چنگچی چلائیں یہ تو کوئی جوڑ نہیں ہے یہ تو کوئی جوڑ نہیں ہے ایک آدمی کہے میں ڈاکٹر ہوں میں ڈاکٹر ہوں اور جناب سبزی بیچ رہا ہو ٹماٹر بیچ رہا ہو کدو بیچ رہا ہو ڈاکٹر صاحب سبزی بیچے یہ کوئی جوڑ نہیں مسلمان کون ہوتا ہے مسلمان کون ہوتا ہے مسلمان جس کا یقین اللہ کی ذات پر ہوتا ہے بھروسہ اللہ کی ذات پر ہوتا ہے جس کو امید اللہ کی ذات سے ہوتی ہے مسلمان کون جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے اللہ کی عظمت ہوتی ہے اس کا دل اللہ کی عظمت محبت سے بھرا ہوا ہوتا ہے یہ مسلمان ہوتا ہے جس کے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہوتی ہے
मुसलमान कौन होता है? जो नमाज पढ़ता है। मुसलमान नमाज नहीं छोड़ता है। हाँ, कहता है मैं मुसलमान हूँ और नमाज पढ़ी नहीं, ये कच्चा मुसलमान, ये पक्का मुसलमान नहीं। मैं मुसलमान हूँ और रोज़ा रखा नहीं, ये नाम का मुसलमान, ये काम का मुसलमान नहीं। हम मुसलमान हैं। इस्लाम और कुफर में फ़र्क करने वाली चीज़ के नमाज है, नमाज है, नमाज है। हमारे मसलों का हल किस में? नमाज में है। नमाज पढ़े। आप सल्लम ने फरमाया जो फजर पढ़ेगा फिर जोर पढ़ेगा, अल्लाह फजर से लेकर जोर तक के गुनाह माफ़ कर देगा। असर पड़ेगा असर तक के माफ़, मगरिब पड़ेगा मगरिब तक के माफ़, ईशा पड़ेगा ईशा तक के माफ़। हाँ, मुसलमान नमाज पढ़ता है, मुसलमान रोज़ा रखता है। ये नहीं कि गर्मी बहुत है, ये नहीं कि जी दिन लंबा है, ये नहीं कि जी मैंने काम करना होता है। मुसलमान कौन होता है? जो रोज़ा रखता है, चाहे गर्मी हो, चाहे दिन लंबे हो, चाहे थकावट हो, चाहे काम हो। नहीं, मुसलमान जो पक्का मुसलमान वो रोज़ा रखता है। हम मुसलमान हैं, हम रोज़ा रखेंगे, ये है मुसलमान। माल दिया ज़कात देगा। मुसलमान कौन है? जो ज़कात देगा। एक जिस माल की ज़कात नहीं दी जाएगी, आप सल्लम ने फरमाया वो माल गंजा सांप बनाकर उसके गले में तौक डाला जाएगा और वो सांप उसको डसेगा और क्या कहेगा? मैं ही तेरा माल हूँ, मैं ही तेरा खजाना हूँ। मुसलमान ज़कात देता है, खुशी खुशी देता है, अपनी सादत समझ कर देता है। हा? कि हक है, मेरे ऊपर फर्ज है, ज़कात देनी है। मुसलमान कौन है? जो माल दिया तो हज पे जाता है। आपने मैं कि जिस पर हज फर्ज है और वो नहीं करता, मुझे कोई परवाह नहीं, ये यहूदी होके मरे या ईसाई होके मरे। हम मुसलमान हैं। मुसलमान कौन है? जो अल्लाह को मानता है और अल्लाह की मानता है। आज मुसलमान अल्लाह को तो मान रहा है, अल्लाह की नहीं मान रहा है। कुरान को मानता है, कुरान की नहीं मानता है। इस्लाम को मानता है, इस्लाम की नहीं मानता है। ये एहसास पैदा करे। ओ भाई, हम मुसलमान हैं। डॉक्टर साहब बाद में हो, मुसलमान पहले हो। आप वजीर बाद में हो, मुसलमान पहले हो। अफसर बाद में हो, मुसलमान पहले हो। दुकानदार बाद में हो, मुसलमान पहले हो। मुसलमान कौन होता है? जो सच बोलता है। मुसलमान झूठ नहीं बोलता है, मुसलमान झूठ नहीं बोलता है। एक सहाबी ने अर्ज किया, हुजूर मुसलमान बुजदिल हो सकता है? फरमाया हो सकता है। हुजूर मुसलमान बखील हो सकता है? फरमाया हो सकता है। हुजूर मुसलमान झूठ बोल सकता है? मैं नहीं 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 नहीं, ईमान वाला झूठ नहीं बोला करता, ईमान वाला झूठ नहीं बोला करता। ये झूठ क्यों बोल रहा है? कि कच्चा मुसलमान, पक्का नहीं, नाम का मुसलमान, काम का नहीं। ये एहसास पैदा करें, ओ भाई हम मुसलमान हैं। मुसलमान कौन होता है? जिसके दिल में तकब्बुर नहीं होता, हसद नहीं होता, बोझ नहीं होता, कीना नहीं होता। मुसलमान का दिल सबसे साफ होता है, खोट नहीं होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी जो शख्स दाखिल होने वाला है ये जन्नती है। सबकी नजरें उठी, एक सहाबी दाखिल हुए, दूसरे दिन फरमाया अभी जो शख्स दाखिल होने वाला है जन्नती है, सबकी नजरें उठी। फिर वही सहाबी दाखिल हुए, तीसरे दिन फरमाया अभी जो शख्स दाखिल होने वाला है ये जन्नती है, फिर सबकी नजरें उठी। वही सहाबी दाखिल हुए, तीन दिन जन्नती होने की बिशारत दी। एक सहाबी उनके घर गए, मैं रात आपके यहाँ रहना चाहता हूँ, मेरे घर मसला है। एक दिन रहे, दो दिन रहे, तीन दिन रहे, देखना चाहते थे कौन सा अमल है कि जन्नती होने की बिशारत मिली। कोई खास अमल नहीं देखा, बस एक बात देखी, रात को जब सोते हुए आँख खुलती है कहीं करवट बदलते हुए तो अल्लाह का नाम लेते हैं, बाकी रात को सो गए, फजर में उठ गए। भाई जन्नती होने की बिशारत कैसे मिल गई? तो उन्होंने कहा देखो एक बात है मेरी जिंदगी में, वो क्या है? मैं अपना दिल हर मुसलमान से साफ रखता हूँ, खोट नहीं रखता, मैं हसद नहीं करता, मैं हसद नहीं करता किसी को। मैं हाँ हाँ, यही वो अमल है जिसकी वजह से जन्नती होने की बिशारत मिली। और अगली बात फरमाई है मुश्किल काम, है मुश्किल काम, दिल साफ रखो। तो मुसलमान कौन होता है? जिसके दिल में बोझ नहीं, कीना नहीं, खोट नहीं, तकब्बुर नहीं। मैं जब अफसर ईमान वाला होगा, कितने बड़ा अफसर बन जाए, उसमें तवाज़ो आएगी, उसमें आजजी आएगी, उसमें नरमी आएगी, अकड़ नहीं आएगी। अगर अकड़ आ रही है, कच्चा इस्लाम, नाम का मुसलमान। जो पक्का मुसलमान होगा उसमें तवाज़ो, आजजी। कितना ही बड़ा ओहदा मिले, कितने ही ज़्यादा इख्तियारात मिल जाए, कितने लोग उसकी वाह वाह करें, लेकिन वो क्या है, वो क्या समझेगा कि नहीं मैं कुछ नहीं हूं, जो कुछ है किसका दिया हुआ है? अल्लाह का दिया हुआ है, मेरा तो कुछ भी नहीं। अगर आपके अंदर कोई कमाल है तो अल्लाह ने दिया है, हुसन है तो अल्लाह ने दिया है, ताकत है तो अल्लाह ने दी, ओहदा है तो अल्लाह ने दिया है, इख्तियारात हैं तो अल्लाह ने दिए, अकल बहुत जहीन है आप तो अल्लाह ने दी, आपका क्या कमाल।
जितना शाख पे फल लगता है उतनी वो शाख झुकती है झुकती है झुकती है, और जितना शाख फल से खाली उतना सर उठाती है। जिस आदमी का जितना ईमान मजबूत होगा उतना उसमें तवज्जो आएगी, आजजी आएगी, नरमी आएगी। आप सल्लम ने फरमाया जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकबर होगा वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। तकबर किसे कहते हैं? हक बात को ठुकरा देना, हक बात को ठुकरा देना और किसी को अपने से हतीर समझना, किसी को अपने से हतीर समझना। जब ईमान मजबूत होगा, जब पक्का मुसलमान बनेगा, तवाजो आजजी नरमी आएगी, नरमी आएगी, माफ़ करना आएगा, माफ़ करना आएगा, माफ़ करना आएगा। ईमान वाला गुस्से को पी जाता है, गुस्सा तो आता है लेकिन गुस्से को पी जाता है। आप सल्लम ने फरमाया पहलवान वो नहीं है जो किसी को उठा के फेंक दे, पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त में अपने नफ्स पे काबू पा ले, जो गुस्से के वक्त में अपने नफ्स पे काबू पा ले, ये है पहलवान। सारे मसले हल हो जाएं, ये जिंदगियां खूबसूरत बन जाएं, घरेलू मसले, कारोबारी मसले, मुल्क के मसले, आवाम के मसले, हुक्मरानों के मसले हल हो जाएं। कब? जब ये कच्चे नहीं पक्के मुसलमान बन जाएं, नाम के नहीं काम के मुसलमान बन जाएं। ये एहसास हम सब में पैदा हो, हम मुसलमान हैं। मुसलमान कौन? जो अल्लाह को राजी करता है, जो अल्लाह की मानता है, जो पांच वक्त नमाज पढ़ता है। पहले वुजू है फिर नमाज है, ये नहीं कि नमाज पढ़ लो जब टाइम मिले तो वुजू कर लो। पहले नमाज है फिर दुकान दफ्तर कारोबार है, ये नहीं कि भी पहले काम है फिर नमाज है। नाम कामों से, एक जुमला बोलने लगा हूं समझ में आए इसको समझाएं, कामों से फारिग होकर नमाज नहीं है, नमाज से फारिग होकर काम है। किसी ये बात हमें समझ में आती है? वुजू करके नमाज है, नमाज के बाद वुजू नहीं है। कामों से फारिग होकर नमाज, कामों से फारिग होकर नमाज नहीं है, नमाज से फारिग होकर काम है। हम मुसलमान हैं, मुसलमान कौन होता है? आजान पे सहाबे किराम के बारे में आता है, आजान पे दुकानें बंद, आजान पे कारोबार बंद, आजान पे लेन देन बंद। जितना पक्का मुसलमान होगा जज्बा आएगा, आजान हो गई दुकान बंद दफ्तर बंद। इसमें मसलों का हल है कि नमाज जिंदा हो, रमजान है रोजा रखना है, ये नहीं कि जुम्मे का रखना है। ये बहुत सारे जुम्मे जुम्मे का रखते हैं, वो तो छोटे बच्चों के लिए आदत बनाने के लिए होता था कि छोटे बच्चों से कहा जाता था चलो जुम्मे का रख लो। ये बहुत सारे बड़े भी जुम्मे जुम्मे का रखते, नहीं नहीं हम मुसलमान हैं, हमें रमजान में रोजा रखना है, गर्मी है कोई नहीं, दिन लंबा है कोई नहीं, तबीयत ठीक नहीं कोई नहीं, रोजा रखना है हमें, हम मुसलमान हैं। हाँ, नमाज पढ़नी है, रोजा रखना है, कुरान पढ़ना है। हाँ, मुसलमान कौन जिसको शौक किसका होता है? कुरान का। मुसलमान कौन जिसकी जुबान पे अल्लाह का नाम, अल्लाह का नाम, सुबह उठते ही जुबान पे अल्लाह का नाम, रात सोते हुए जुबान पे अल्लाह का नाम, घर से निकलते हुए अल्लाह का नाम, सवारी पे सवार होते हुए अल्लाह का नाम, छींक आए तो अल्लाह का नाम, किसी को हंसता देखा तो अल्लाह का नाम, नए कपड़े पहने तो अल्लाह का नाम, सूरज तुलू हो रहा है तो अल्लाह का नाम, सूरज गुरूब हो रहा है तो अल्लाह का नाम, उसकी जुबान पे अल्लाह का नाम होता है। ये मुसलमान, जुबान पे जिक्र होता है, कुरान की तिलावत होती है, वो अल्लाह से मांगता है। मुसलमान कौन होता है? हर हाजत में हर जरूरत में उसका रुजू अल्लाह की तरफ होता है, वो अल्लाह से मांगता है, अपने मसाइल अल्लाह के सामने रखता है। मुसलमान कौन जिसके अखलाक अच्छे होते हैं, अखलाक अच्छे होते हैं, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करता है, बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, मातहतों के साथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से जा रहे हैं, जाते जाते दो बातें फरमा गए, जाते जाते दो बातें फरमा गए, नमाज का एहतमाम करना, अपने मातहतों का ख्याल रखना। गलतियां करेंगे नौकर, गलतियां करेंगे तो क्या करो? बर्दाश्त करो, सब्र करो, आराम से समझाओ, आराम से समझाओ, उससे बेकाबू करो। तो मुसलमान कौन होता है जिसकी अखलाक अच्छे? मुसलमान कौन जिसकी आंखों में हया, आंखों में हया, उसका लिबास हया वाला, हया वाला। जब हया आएगी तो लिबास ढीले हो जाएंगे, औरतों के लिबास ढीले, मर्दों के लिबास ढीले, जितनी बेहयाई आएगी लिबास तंग हो जाएंगे, लिबास चुस्त हो जाएंगे, चुस्त लिबास, बारीक लिबास, मुख्तसर लिबास बेहयाई की अलामत है। मुख्तसर लिबास, चुस्त लिबास, मुख्तसर लिबास, चुस्त लिबास, बारीक लिबास बेहयाई की अलामत है, बेगैरती की अलामत है। ईमान आएगा, हया आएगी, लिबास ढीले होंगे, लिबास बारीक नहीं होंगे, चुस्त नहीं होंगे, लिबास पूरे पूरे होंगे,
पूरे पूरे होंगे। हम मुसलमान हैं। मुसलमान कौन होता है? जिसकी आंखों में हया, जिसके लिबास में हया, जिसके चलने में हया। मुसलमान कौन होता है? जिसकी शादियां सुन्नत के मुताबिक, जिसकी शादियों में खराफात नहीं, ढोल ढमक्का नहीं, नाच गाना नहीं, म्यूजिक नहीं होता। मुसलमान कौन? मुसलमान कौन? जिसकी शादी सादी, जिसकी शादी सादी। शादी क्या हो? सादी हो। शादी क्या हो? सस्ती हो। शादी क्या हो? आसान हो। जितना ईमान मजबूत होगा वो शादियों पे फजूल खर्चियां नहीं करेगा। शादी में दो चीजें होंगी, निकाह और वलीमा, निकाह और वलीमा, बाकी चीजें नहीं है। हाँ, जो पक्का मुसलमान, उसकी शादियां शरीयत के मुताबिक, लिबास शरीयत के मुताबिक, उसकी कमाई सही होगी, कमाई की लाइन ठीक होगी, खर्च की लाइन ठीक होगी, उसकी कमाई में झूठ नहीं, धोखा नहीं, जुल्म नहीं, खयानत नहीं, वादा खिलाफी नहीं, उसका खर्च सही होगा। वो माल को उसके मसरफ पे खर्च करेगा, अपनी ख्वाहिशात पे नहीं खर्च करेगा। गरीबों पे, यतीमों पे, मिस्कीनों पे, बेवाओं पे, जरूरतमंद लोगों पे खुद तलाश करके देगा, इज्जत से देगा, जलील करके नहीं देगा, जलील करके नहीं देगा। मुसलमान कौन होता है? जो माल सही मसरफ में खर्च करता है, माल सही मसरफ में खर्च करता है। खुशी आए मुसलमान पर, खुशी आए तो शुक्र और तवाजो और आजजी की कैफियत होती है। अगर सदमा आए तो सबर, तहम्मुल और बर्दाश्त होता है। तो मेरे भाइयों देखो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा। ये बात सबको समझाएं, हम मुसलमान हैं। मुसलमान कौन? जो अल्लाह को राजी करे। मुसलमान कौन? जो अल्लाह की मान के चले। मुसलमान कौन? जो अल्लाह के हुक्म के सामने झुक जाए। हम मुसलमान बने नाम के नहीं, काम के, कच्चे नहीं पक्के। तो फिर जब मुसलमान बनेंगे तो क्या होगा? अब अल्लाह हमारे साथ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफअलुल खैरा लअल्लकुम तुफ्लिहून। ईमान वालों, अल्लाह के सामने झुक जाओ, अल्लाह के सामने सर झुका दो, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की बंदगी करो, नेक काम करो, भले काम करो, तो क्या होगा? तुम फलाह को पहुंचोगे, अपनी मुराद को पहुंचोगे, अपने मकसद को पहुंचोगे, तुम्हारी दुनिया आखिरत आसान हो जाएगी। ईमान वालों से अल्लाह की मानो, रुकू करो, सजदे करो, बंदगी करो, नेक काम करो, तो क्या होगा? अल्लाह का फायदा, दीन का फायदा नहीं, तुम्हारा, दुनिया का, आखरत का, फलाह को पहुंचोगे। फाकीमुस्सलाह वआतुज़्ज़का वातसिमू बिल्लाह। नमाजें कायम करो, ज़कात दो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो। अल्लाह की रस्सी अल्लाह का दीन है, अल्लाह के अहकाम है, इसको मजबूती से पकड़ो। वातसिमू बिल्लाह हुवा मौलाकुम, वो तुम्हारा मौला है, वो तुम्हारा कारसाज है, वो तुम्हारा मददगार है, वो तुम्हारे काम बनाने वाला है। फनेअमल मौला वनेअमन नसीर, और वो अल्लाह कौन है? बड़ा बेहतरीन कारसाज है और बड़ा बेहतरीन मदद करने वाला। उस अल्लाह के बन जाओ, हाँ उस अल्लाह के बन जाओ, फिर अल्लाह तुम्हारा बनेगा। तुम अल्लाह के बनो, अल्लाह तुम्हारा बनेगा। अल्लाह तुम्हारा बना, अल्लाह तुम्हारी दुनिया बनाएगा, आखिरत बनाएगा। अल्लाह इज्जत जिल्लत के हालात में इज्जत दे देगा, परेशानियों के हालात में अल्लाह खुशियां दे देगा, अल्लाह बिगड़े हुए काम बना देगा, अल्लाह बना देगा। फनेअमल मौला, बड़ा बेहतरीन मौला है, बड़ा बेहतरीन कारसाज है, बड़ा बेहतरीन काम बनाने वाला है। वनेअमन नसीर, बड़ा बेहतरीन मदद करने वाला है, उसको राजी करो। फ़ाकीमुस्सलाह वआतुज़्ज़का वातसिमू बिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो। क्या मतलब? उसकी इताअत, उसकी फरमाबरदारी, हर हाल में खुशी हो गमी हो, जी चाहे न चाहे, तबीयत माने न माने, अल्लाह की मानो, तुम अल्लाह को राजी करो, तो फिर वो अल्लाह तुम्हारा मौला बनेगा, कारसाज बनेगा। फनेअमल मौला, बड़ा बेहतरीन मौला है,
ونعم النصير اور بڑا بہترین وہ مدد کرنے والا ہے. میرے بھائیو اس بات کو ہم سمجھیں اور سمجھائیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے, ہمیں اللہ کی مان کر چلنی ہے, جی چاہے نہ چاہے, طبیعت مانے نہ مانے, لوگوں کو اچھا لگے برا لگے, لوگ ہم پر ہنسے روئے, ہمیں لوگوں کی پرواہ نہیں, ہمیں تو اللہ کا حکم دیکھنا ہے, ہمیں تو اللہ کو راضی کرنا ہے, ہمیں اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہے. اس پر اللہ ہماری دنیا آخرت بنائے گا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے.